हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है। जैसे हमने आपके सामने ये पैराग्राफ ओपन करके रखा है, तो यहाँ पे आपको करके बताते हैं। तो आपने इसी तरह से आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा। टाइमिंग हमने 2 मिनट की रखी है, तो वहाँ पे 10 या 5 मिनट की होगी कोई भी गवर्नमेंट जॉब के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पैराग्राफ वहाँ पे कोई भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है यही पैराग्राफ आपको दिया हो। पैराग्राफ चेंज भी हो सकता है। टाइपिंग आपने ऐसे ही करनी है। कैप्स लॉक का थोड़ा ध्यान रखना। तो मेरे से यहाँ पे कैप्स लॉक हो गया है, तो ध्यान से करना तो हो जाएगी। तो इस तरह से आपकी यहाँ पे स्पीड शो हो जाएगी एंड में, तो आप अपना टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर सकते हो। ये वाली 35 होनी चाहिए ग्रॉस, और ये वाली 35 होनी चाहिए, और ये वाली आपकी 90 से ऊपर एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और टाइपिंग की फिंगर्स जो है वो कैसे सेट करनी है, तो वो आप हमारे चैनल पर जाके वीडियो में जाके पहली वाली वीडियो जो है वो देख सकते हो, जिसमें फिंगर्स को जो है वो सही तरीके से लगाने का बताया हुआ है। थैंक यू।